तो दोस्तों ऐसा होता है, हमारे गाड़ी का हॉर्न पी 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 करके बजता है, लेकिन इसमें पानी नहीं घुसता। दोस्तों आपने सोचा होगा कभी, जब ये बारिश से भीग जाती है या हम इसको धोते हैं तो इसके अंदर पानी नहीं जाता है। लेकिन दोस्तों अगर हॉर्न खुद पानी के अंदर चला जाए तो क्या ये बजेगा? हम एक टब लेंगे, उसके अंदर पानी भरेंगे और हॉर्न को उसके अंदर डुबो देंगे, फिर इसको बजाएंगे तो क्या वो बजेगा या नहीं बजेगा? अगर बजेगा तो पानी के अंदर वो कैसे बजेगा, उसकी आवाज़ कैसी होगी? इस वीडियो में आज हम यही एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को दोस्तों, और मैं खोलता हूँ इस गाड़ी के हॉर्न को और डालते हैं किसी पानी के टब के अंदर। दोस्तों ये हॉर्न हमने यहाँ पर खोल लिया है। ये आप देखिए मेरी गाड़ी का हॉर्न है। इसका वायर थोड़ा लंबा करके गाड़ी से कनेक्ट करेंगे और फिर डुबोएंगे हम इस पानी के टब के अंदर। तो चलिए कर देते हैं पूरा काम कंप्लीट। इस हॉर्न को मैंने पूरी तरह से तैयार कर लिया है। यहाँ पर पूरी टेप लगा दिया ताकि जो माइनस प्लस होता है उसके ऊपर पानी ना लगे, पानी के अंदर दोनों अर्थ फेस एक ना हो। तो दोस्तों अब मैं इसको ये वायर पकड़ करके डुबोता हूँ पानी में। यहाँ से मैंने गाड़ी से कनेक्ट कर दिया है, ये बज रहा है। तो दोस्तों यार आप यकीन नहीं करेंगे कैसा रिजल्ट हमें इस हॉर्न से मिल रहा है। जैसे ये घूम रहा है उस प्रकार से पानी इसके चारों ओर से बिखर रहा है। ज़्यादा अंदर डालते हैं तो आवाज़ बहुत कम बाहर आ रही है, लेकिन बाहर से पानी का नज़ारा कुछ और ही देखने को मिल रहा है। तो यार दोस्तों हमने ऐसा बिल्कुल नहीं सोचा था कि इस हॉर्न के साथ कुछ ऐसा होने वाला है, क्योंकि मैंने सोचा शायद इसको पानी में डुबोएंगे तो इसके अंदर पानी चला जाएगा और ये ख़राब हो जाएगा, लेकिन ये ख़राब नहीं हुआ। इसने तो कुछ और ही कर दिखाया है। दोस्तों इसने किस प्रकार से पानी को अपने चारों ओर फेंका है, किस प्रकार से इसका रिएक्शन हमें देखने को मिला, काफ़ी मज़ेदार था। वीडियो आपको भी पसंद ज़रूर आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। ऐसे ही एक्सपेरिमेंट देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। मिलूंगा आपसे एक और वीडियो के साथ, तब तक गुड बाय, जय हिंद।